कहाँ चली जाती है इतनी कमाई? कोई आदमी खाली तो बैठा नहीं है। कहाँ जा रही है? किस चीज़ के माध्यम से जा रही है? तो ये जो जितना भी अंधविश्वास जिसको कहते हैं, पाखंड जिसको कहते हैं, अंधविश्वास का मतलब वही कि बिना सोचे काम करते चले जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? कि जी मंदिर में 2 मार्क आ रहे हैं, क्या करने गए? जगराता करवाने गए थे। उसमें खर्च होता है ना। उस पैसे को हम यदि अपनी क्वालिटी लाइफ पे प्रयोग करें, अपनी जनरेशन के लिए प्रयोग करें, तो ये तरक्की कहाँ जाएगी? उसी पैसे को, उसी संसाधनों को यदि हम अपने भविष्य की पीढ़ियों के ऊपर खर्च करें तो कहाँ जाएंगी? नहीं, हमारे लोगों को तो बाबा जी का आशीर्वाद चाहिए बस, उससे तरक्की होगी। इसके खिलाफ उन्होंने बात करी कि अपनी बुद्धि को जगाओ, अपने विवेक को जगाओ, अपने विवेक के बारे में सोचो। और यही बात डॉक्टर अंबेडकर ने पकड़ी उनकी कि कैसे हमने अपने संसाधनों का, हमारे पास क्या है? हमारे पास तो आदमियों की संख्या है, हमारे पास तो मानव संसाधन है, जो डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी कीमत है उसकी। सबसे बड़ी ऊर्जा तो मानव ऊर्जा है, सबसे बड़ी ताकत तो आदमियों में है। लेकिन ऐसे आदमियों का क्या बना है? इस संख्या का क्या करें? क्योंकि ये संख्या तो सारा गुलामों है, उसी तरीके से सोचता है। इसको तोड़ने की जरूरत है। इसमें जो ये व्यवस्था बनी हुई थी, इसमें तेल डालने का काम किया था इन्होंने। अब हम यदि उसमें कर सकते हैं, जहां जितनी हमारी क्षमता है, तो हम इनके अनुयायी हैं, नहीं तो ठीक है। तो ये उसकी ज़रूरत है। मैं तो यही समझता हूँ कि जो बहुजन उत्थान और महिला सशक्तिकरण, ये एक ही चीज़ है, उसके पहलू अलग अलग हैं। उन अलग अलग चीज़ों में दिखाई देता है कि वो चाहे विधवाओं का विवाह हो, पुनर्विवाह हो, या जिस तरह से उनका शोषण होता है उसके लिए व्यवस्थाएं बनाना हो। फूले का सबसे महत्वपूर्ण काम यही है कि उन्होंने सिर्फ समस्या नहीं बताई, अपना उसका एक इंस्टीट्यूशन भी क्रिएट किया। उसके लिए यदि विधवाओं के लिए यौन शोषण हो रहा है और वो उनको घरों से निकाला जा रहा है इसलिए, और उनको अपमान करके फेंक दिया जाता है। आप देख रहे हो जितने भी हमारे धार्मिक स्थल हैं, वहाँ इतने विधवाओं के बड़े बड़े मोहल्ले क्यों बने हुए हैं? कैसे यहाँ इतनी विधवाएं इकट्ठी हुई? वो उसकी एक प्रक्रिया है कि विधवा हो गई, शादी होनी नहीं है, और ये लोअर कास्ट में नहीं है, ये अपर कास्ट में है, कि जो धर्मशास्त्रों को मानते हैं सबसे ज़्यादा। कैसे वहाँ पे इतनी विधवाएं पहुँची? तो ये उन्होंने उसके लिए सिर्फ कारण नहीं बताए, उसके लिए निदान के जो संस्थाएं हो सकती हैं, जो उपाय हो सकते हैं, वो भी किए। इसीलिए उनका बहुत ज़्यादा आदर है। परिवारों से भी टक्कर ली, उपेक्षाएं भी सहन की। समाज सुधारकों की सबसे बड़ी दिक्कत है ये। दिक्कत मतलब सबसे पहले, क्योंकि उसके खिलाफ ना सबसे पहले अपना परिवार होता है। आप राजनीति की लड़ाई लड़ सकते हो क्योंकि किसी और के खिलाफ लड़नी है, लेकिन समाज सुधार तो अपने घर में करना है ना। अब अपने बाप के खिलाफ कौन धरना लगाएगा? कौन उसको समझाएगा? तो हमें अपने परिवारों में एक बहस छेड़ने की जरूरत है। हमारे परिवारों में जमा हुआ है ये मैल और कीचड़, ब्राह्मणवाद का जिसको हम कहते हैं, वर्ण व्यवस्था का। उसको कैसे धो सकते हैं हम? ये उसका सॉफ्टवेयर है इनके पास। जहाँ ये लग गया एंटीवायरस, वहाँ नहीं वो काम करता। इसलिए इसको सिर्फ जयंतियों पे याद करने की बजाय अपने घरों में इनकी बहस चलाने की ज़रूरत है कि ये हुए थे, इन्होंने ये कहा था, और अपने बुजुर्गों से टक्कर ली थी। हर पीढ़ी को लेनी पड़ती है। जो पीढ़ी आगे निकलेगी वो अपने पिछलों से संघर्ष करके ही निकलेगी। सबको अच्छे माँ बाप नहीं मिलते, सबको प्रगतिशील भी नहीं मिलते, लेकिन इसका रिस्क लेना ही पड़ता है। जो भी समाज को आगे बढ़ाना चाहता है उसको ये खतरा उठाना ही पड़ता है, उसको तिरस्कार उपेक्षा सहन करनी पड़ती है। इन्होंने किया, इसीलिए आज हम इनको याद कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया और अपने बीच में मुझे थोड़ा जाना पड़ेगा। इसके लिए मैं पहले ही माफ़ी मांग लूँ, क्योंकि एक शाहबाद में एक मीटिंग है जिसको मैं पहले ही लेट हूँ उस मीटिंग में, पर मैंने उनसे माफ़ी मांगी थी कि मैं थोड़ा लेट आऊँगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।